तो गाइस आज हम बताएंगे कि सैमसंग गैलेक्सी J2 प्रो में कैसे रिंगटोन चेंज करें। आज हम यही बताएंगे। पहले अपनी सेटिंग ओपन कर लेनी है, फिर साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है, फिर अपने रिंगटोन पर क्लिक करना है, फिर इस पर रिंगटोन पर क्लिक करना है। फिर आप यहाँ से बदल सकते हैं, हमारे में ये लगी है और आप ऐसे बदल सकते हैं। आप गाना भी लगा सकते हैं ऐसे ऐसे। ये लग गई, देखो। ये कुत्ता है, ये नूब है, नूब की औकात, ये नूब है, नूब है, नूब है, कुड़ों की औकात क्या समझेगा? नूब है। पसंद आई वीडियो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा।